तो गाइस दर्शन हो चुके हैं महादेव के, बोलो ओम नमः शिवाय। और अब जो है चलने की तैयारी करते हैं यहाँ से। देखो सामने अभी वो देखो आप कैसा रखा है, बिल्कुल ख़तरनाक व्यू रखा है बिल्कुल। और ये देखो बिल्कुल बर्फानी पहाड़, नीचे ऐसा रोड, और वो जो बिल्कुल ख़तरनाक। इधर देखो, इधर से बिल्कुल बाज़ वाला लुक आपको क्या ख़तरनाक लग रहा होगा। ये देखो, ओ भाई साहब मज़ा आ गया हो तो भाई लाइक कर देना और कमेंट कर देना आपको कैसा लगा व्यू, ठीक है। बोलो ओम नमः शिवाय, कमेंट कर देना हर हर महादेव।